एक गांव में दो भाई बहन रहते थे और छठ पूजा नज़दीक आ चुके थे, परंतु उसके पास ना 2 रुपया था जो कि छठ माँ का पूजा कर सके। उसने कहा, हे छठ मैया, उसने हाथ जोड़ के कहा, हे छठ मैया, मेरी मदद करो, मुझे कुछ धन दे दो ताकि मैं आपका पूजा कर सकूं। उसने इतना ही कहा। फिर उसके बाद एक दिन छठ मैया एक बच्चे के रूप धारण करके आया। वहाँ पे छठ माँ एक बच्चे का रूप धारण करके आया और उसके पास गया और पूछा, क्या बात है तुम लोगों का? क्या बात है तुम लोगों का? उसने कहा, मेरे घर में 1 रुपया भी नहीं है, कैसे छठ पूजा करूंगा? उसने कहा, छठ माँ ने कहा, ठीक है, तुझे मैं अभी दे देता हूँ कुछ जो कि तुम छठ पूजा कर सकते हो। उसके बाद छठ मैया ने हाथ ऊपर किया और उसने हाथ में धन लिया और बोला, ये लो, तुम छठ पूजा बहुत बढ़िया से करना, धूमधाम से। एक बार बोलो छठ मैया की जय। और